कहाँ जा रहे हो? रोज की तरह ऑफिस जा रहा हूँ। ठीक है जाओ। ओए, पड़ोसन है पड़ोसन है। पड़ोसन। हाय पड़ोसन जी। हाय सूरज जी। देखो आपने कहा था ना कि चश्मे में अच्छे नहीं लगते, तो मैंने चश्मा निकाल के फेंक दिया। आप उधर किससे बात कर रहे हो? मैं तो इधर हूँ। अरे मैं तुमसे ही बात कर रहा हूँ पड़ोसन जी। वैसे स्मार्ट लग रहे हो। थैंक यू पड़ोसन जी। बाय। अबे गाड़ी में बैठ। सॉरी। भाई पिंकी, क्या बात कर रहा है? हाय पिंकी जी। आजकल पड़ोसन पर कुछ ज्यादा ही ध्यान नहीं दे रहे हो। अरे पिंकी जी, वो तो बस पड़ोसन है, तुम तो मेरी जान हो जान। और मैं? तुम मेरी प्राण हो प्राण। तो चलो इसी प्राण को मैं हर लेती हूँ।